हमें सबसे पहले देखना चाहिए कि हमारी सांसें किससे चलती हैं। हमें सांसें प्रदान करने वाला व्यक्ति, अतिथि शक्ति कौन है? आपको अंततः पता चलता है कि हमारी सांसें प्रकृति के द्वारा प्रदान किया गया है। हमारी जिंदगी का संपूर्ण संचालन, कर्ता और संचालक ऑक्सीजन दाता। दुनिया में पृथ्वी पर केवल प्रकृति ही मुख्य स्रोत है। प्रकृति ही ऐसी शक्ति है जो किसी के अधीन नहीं है। प्रकृति सभी जीव जंतु प्राणी को उसके आवश्यकताओं के अनुसार वचनबद्ध होकर ऑक्सीजन की पूर्ति हेतु सदैव तत्पर रहते हुए जीवन प्रधान कारक के रूप में विराजमान है। अतएव प्रकृति की सुरक्षा रक्षा के लिए समर्पित हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें।